As you well know, this is the second web conclave lecture who is delivered by Dr. Joy Goswami. The name of this web conclave is Interdisciplinary Ethnoscience Web Conclave. I am working, or I am act as a moderator, or you can say host of this conclave. So today is with us Dr. Joy Goswami, who is Assistant Director Technology Transfer and Corporate Partnership, Cabinet Member AUTM, Registered Technology Transfer Practitioner, USPTO Registered Patent Agent, Technology Transfer Center, Office of Economic Innovation and Partnership, University of Delaware, USA. He is connected with us, and I am going to introduce about Joy sir. Joy sir is a director, assistant director of Office of Economic Innovation and Partnership, where the overseas and technology activities and corporate partnership for University of Delaware. Among his other roles, Joy is actively involved in the managing intellectual property, assisting in establishing startup and spin-off companies, and bringing forth universities industry collaboration partnerships. He has more than 20 years of experience in the field of business development and a career, and that has produced highly regarded commercialization strategies and outreach practices of novel technologies in chemical engineering, biotechnology, agriculture, and biomedical sector. Joy is a registered patent agent for the US Patent and Trademark Office. He is also a small business innovation research reviewer for National Institute of Health and Howard Beamer Scholar conferred by AUTM. Joy did his schooling in St. Columbia School, New Delhi, India, and earned his bachelor's and master's of science from Delhi University South Campus, India, and his MBA from the Harvard College of Business, St. Cloud State University, Minnesota, USA. He earned his registration as a technology transfer professional from the Alliance of Technology Transfer Professionals. So this is about the brief discussion, introduction about the Joy sir. Today he is going to focus on to the role of intellectual property management and technology transfer in academic institution around the world. This is the brief discussion description about the webinar or the content of the session. He is going to discuss about the working of intellectual property management and technology transfer at universities around the world, and talk about how academic works with its faculty, staff, and students to capture innovations, intellectual property rights, and transfer those innovations to corporation and startup for bridging them to the marketplace. So welcome to the Joy sir, and I hope you can start. Sure. Thank you so much, Dr. Pawar. I think Dr. Pullo Mukherjee is also there. Recently, participants, it is good news for us to there is with us connect Dr. Pulak Mukherjee, who is very renowned personality and director of Institutional Bioresources and Sustainable Development Center, which is placed in Manipur. He's a director and he's governed by the DBT, New Delhi. So welcome the Dr. Pulak Mukherjee, sir. I would like to request to Pulak, sir, to say a few words about the awareness of ethnopharmacology, the plants, especially the Society for Ethnopharmacology, which focus on to the awareness of traditional plants and medicines. Welcome, sir. Please. Okay. Good evening. Thank you very much for inviting. It's good that
with the Society for Ethnopharmacology or organizing such an event on that developing some of the aspects in this tough time what we hold the country and whole world is facing. And I appreciate the effort put forward by Dr. Rajesh Pawar and his team, who is the coordinator of that Society for Ethnopharmacology in the Bhopal chapter. They are trying their best to work in this particular context for making something on the dissemination of knowledge in the particular area of medicinal plant and other research aspects. No, and this is really appreciated. As you know that we, through the society, we have taken several activities in this particular context of the COVID-19 and also for promotion of the natural bioresources of the country. As you know that this our Ministry of Ayush, Government of India, has taken a major initiative. And I should say that the positive side of this COVID-19 is that everybody in the country and even outside the country, they have developed much more interest on the medicinal plant of India. And moreover, even in our country, our all the departments in the ministry and in the non-governmental department and the whole the people of the country, they have giving more importance on the science behind the medicinal plant of our country. That is really great. So like in some aspects, I feel so proud that anybody and everybody is behind something from the natural product, natural resource, specifically the medicinal plant. And they are only our Society for Ethnopharmacology is contributing in this particular area. I really appreciate the efforts put forward by all our coordinator in different parts of the country. And for all of you who have joined today to this webinar, I would like to inform that we have been organizing every Saturday from 6 to 8 p.m. one webinar series, which is on that reimagine ethnopharmacology. Reimagine ethnopharmacology, where we are getting very different people from India and abroad. And as now I am the president of the International Society for Ethnopharmacology, Switzerland as well. So we have put together all our effort to pull the major scientists or stalwarts working in this particular area for development of medicinal plants or drugs from medicinal plant in every way. So you can get all the information from the social media. Please do register there. In fact, this next coming Saturday, we'll have a very important topic on that from Jeffrey Caudle. And I do hope that that every week you are getting new people and with new ideas and the way the things are being explored. So with this, once again, I would like to thank all of you. And I hope that today you have the discussions from Dr. Goswami and from other speakers who will be highlighting on very different new aspects what will enrich all of us in every way. And I do hope that this Truba group of institutions, the effort what has been taken by Rajesh, yes, and his colleagues, that you will be taking these things forward and will come up with something new activities of this chapter of Bhopal chapter of Society for Ethnopharmacology in future. Thank you so much and my best wishes always. Thank you, sir. Thank you for your kind words, sir. I am very fortunate to connect with us, sir. And I am very hopeful to connect with you. Thanks. Okay, please go ahead. Yeah? Okay, thank you. And in the meantime, actually, I am having a meeting at 6:30 onwards. Another one with this. Now you know that because this our northeast whole 8 states. This because we have 5 centers in the northeast, and for whole northeast that there has been a cluster of COVID testing and reporting. And myself being the chairman of that, we have a lot of other work. So every day, there's so much of BC and other things going on. Life has become rather more tough than regular office. Yeah. So by 6:30, I have to leave. So please don't mind. But as I said, that I'm always there to help you for any of the reasons. Please go ahead. Thank you, sir. Thank you. Well, thank you so much, Dr. Pawar. And I'm going to take the sound from here and
Nice meeting you, Dr. Mukherjee. It's a pleasure to be speaking from here across the world in one of the smallest states in the United States of America, Delaware. And for those who are not aware of where Delaware is, it's going to be pretty much clear for you, because the running mate or the opponent for President Trump, Joe Biden, is from my state and my university. So you're going to be probably hearing a lot of Delaware, which is more of an inconspicuous state only because of its size. So glad to be on this forum. First of all, a big thanks to Dr. Rajesh Pawar for inviting me over. And of course, Truba Institutes for having me to speak on this topic, which is a pretty unusual one, I think, because I'm not going to be talking much technical. I'll be talking about something which is going to be skimming the surface, so to speak. और जो जो मुझे बहुत अच्छा लगेगा बात करते हुए वो ये कि मुझे ऐसा लगता है कि मोस्ट ऑफ द ऑडियंस मेंबर्स आर फ्रॉम इंडिया, जिस वजह से, और मैं दिल्ली का हूँ ओरिजिनली, हालांकि यूएस में मैं बहुत साल यहाँ पे, अभी तकरीबन 20-22 साल होगा यहाँ रहते हुए, लेकिन हिंदी में भी थोड़ा बहुत कह सकता हूँ, और हिंदी में बात करते हुए मुझे ऑब्वियसली बहुत ज्यादा अपनापन लगता है. So thank you so much. The talk today, and what I'm going to do is just give a general format. I will speak for about 45 minutes to an hour about this topic called intellectual property and technology transfer. And I will use my slides for the presentation. And while I'm speaking, everybody would be on mute. But if you have questions, as you know, there is this chat function. Please feel free to shoot questions. At the chat function at the end of the session, I'm going to be more than happy to answer your questions if you have any. And and of course, I also do want to reemphasize that my hope to be in India, to be in Bhopal, to be speaking with folks from Truba is not just for this one-hour show, but forever. So if I can build any connections, I can help you students out, or I can be of any assistance to you in any way or format, I would be more than happy to extend my helpfulness to you if I could be of that purpose. So feel free to use my contact, which I'm going to be sharing in a bit, and you're welcome to email me or write to me or even call me as is necessary. So let me quickly dive into the topic. The topic today that I'm going to be talking about is going to be on as I mentioned, the role of intellectual property management and technology transfer. So it's a topic that basically has been of importance in various ways that you may not even, for all practical purposes, have heard of in many places. But as I generally consider it, it is one of the most important jobs that probably nobody even knows. And the reason why that's the case, I will tell you in a little bit, because I think most of us, you know, when we kind of graduate, or particularly India mein jab hum ek kahavat hai, jaise hum log paida hote hain to bacche ko hi poochte hain, bhai ye bachcha doctor banega ya engineer banega. It's as though doctor or engineer ke alawa aur kuch profession hai hi nahi. Lekin you know, with time things have changed in a big way, and so what has happened in the process is that a lot of other new areas of career have emerged. And one of the big ones that has emerged, particularly in the Indian context, is that of intellectual property and technology transfer. So the reason why I say intellectual property, and I'm sure many of you already have heard ki bhai IPR kya hai, IPR kya hota hai, patents hote hain, copyrights, trademarks vagera hote hain. To main ye sab baatein aapko bata ke bore nahi karunga. Mera मतलब ये उद्देश्य इस टॉक का ये नहीं है कि आपको इसके बारे में ड्राई इन्फॉर्मेशन दूं. आप लोगों को मालूम होगा इसके बारे में, अगर नहीं मालूम हो तो आप किसी से कांटेक्ट कर सकते हैं इसके बारे में जानने के लिए. लेकिन मैं जो आपको बताऊंगा वो है द एक्ट ऑफ टेक्नोलॉजी ट्रांसफर. ये टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होता क्या है, और आप शायद इसको सुन के हैरत में पड़ जाएंगे कि हर एक टेक्नोलॉजी, हर एक चीज, ये माध्यम जैसे हम लोग अभी बात कर रहे हैं इंटरनेट के जरिए, ये जो आपका कंप्यूटर स्क्रीन है, ये जो आपका कीबोर्ड है, ये जो आपका सेलफोन से शायद आप सुन रहे हैं, हेडफोन है, ये सभी किसी ने कभी ना कभी आविष्कार किया था. एंड टेक्नोलॉजी ट्रांसफर ये एक ऐसा प्रोफेशन है जो इस आविष्कार को, यानी कि इस इन्वेंशन को, जहाँ से आविष्कार हुआ है उसको अल्टीमेटली फ्रॉम इन्वेंशन टू इट्स
sharing or the transfer to its consumers, ये जो रोल है वो निभाता है. तो सुनने में बहुत आसान लगता है भाई, एक टेक्नोलॉजी किसी ने इन्वेंट किया, लाइट बल्ब किसी ने इन्वेंट किया, इंटरनेट किसी ने इन्वेंट किया, रेडियो किसी ने इन्वेंट किया, लेकिन उस टेक्नोलॉजी को इवेंचुअली कंज्यूमर के हाथ में कैसे दिया जाए, ये जो है, ये जो मुद्दा है, ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है. सुनने में बहुत आसान लगता है लेकिन इसमें काफ़ी टेक्निकल लोगों की ज़रूरत होती है, और जिन जो लोग इस काम को करते हैं, पर्टिकुलरली यूनिवर्सिटी सेटअप में, जिसके बारे में मैं ज़्यादा बात करूँगा, उनको टेक्नोलॉजी ट्रांसफर प्रोफेशनल्स कहते हैं. तो मैं भी वैसा हूँ. तो क्विकली मेरा बैकग्राउंड ये है कि मैं, जैसे आपको डॉक्टर पवन ने बताया, मैं दिल्ली का हूँ ओरिजिनली. मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में मैंने अपना पढ़ाई लिखाई किया. उससे भी पहले मैं वेस्ट बंगाल का हूँ, फ्रॉम कोलकाता, एज यू नो माई जॉय नेम सेज इट ऑल. वहाँ से मैं पढ़ाई लिखाई करने के बाद मैं US में आया, यहाँ पे भी थोड़ा बहुत पढ़ाई लिखाई किया. करने के बाद आई स्टार्टेड टेकिंग ऑन दिस प्रोफेशन. सो फॉर अबाउट 15 इयर्स और सो आई हैव बीन इन दिस प्रोफेशन ऑफ टेक्नोलॉजी ट्रांसफर. माय बैकग्राउंड, एजुकेशन बैकग्राउंड इज इन मॉलिक्यूलर बायोलॉजी. तो आई हैव काइंड ऑफ ग्रेजुएटेड मायसेल्फ देयर एंड देन आई हैव गॉटन डिग्रीज इन बिजनेस एंड देन आई हैव आल्सो गॉट अ डिग्री इन लॉ. सो तीन चीज़ों को मिला के ये जो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर का जो काम मैं करता हूँ वो आई वॉज इवेंचुअली एबल टू डू. राइट नाउ आई वर्क एट यूनिवर्सिटी ऑफ डेलावेयर, जैसे मैंने अभी पहले कहा, और यूनिवर्सिटी ऑफ डेलावेयर में यहाँ पे एक टेक्नोलॉजी ट्रांसफर ऑफिस है, जहाँ पे आई एम काइंड ऑफ असिस्टिंग विद मोस्ट ऑफ द एक्टिविटीज हियर. सो आई एम गोइंग टू बी टॉकिंग अ लिटिल बिट अबाउट इट. और मैं अगले स्लाइड में जाने से पहले मैं आपको सिर्फ इतना ही बताना चाहता हूँ कि ये जो कॉन्टेंट्स हैं जो मैं अभी आपको 7-8 पॉइंट्स में बताऊंगा, वो मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ बिकॉज यू गाइस, टू द बेस्ट ऑफ माय नॉलेज, मोस्ट ऑफ द पीपल दैट आर हियरिंग मी आर गोइंग टू बी द यंग बडिंग साइंटिस्ट्स हु आर गोइंग टू इवेंचुअली डू समथिंग और क्रिएट सम इम्पैक्ट टू द रेस्ट ऑफ द सोसाइटी. और अगर आप रिसर्च करते हैं तो रिसर्च का जो जनरल मुद्दा है, जो आप जो रिसर्च के बाद जो आप करते हैं, वो वर्चुअली हम लोग ये सोचते रहते हैं कि भाई पब्लिकेशन करेंगे, पब्लिकेशन इज द बिगेस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. और अगर एकेडमिया में है, कहावत है पब्लिश और पेरिश, यानी कि अगर पब्लिश कर पाए तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं कर पाए तो यू विल पेरिश. लेकिन पब्लिकेशन के बाद जो आपने जो कुछ भी रिसर्च किया, जिस रिसर्च एरिया में आपने काम किया, उसको कैसे ट्रांसफॉर्म किया जा सके इस तरह कि वो किसी कंज्यूमर के हाथ में आए, वो बहुत ज़रूरी है. सो आप शायद यूनिवर्सिटी में के काम करेंगे बड़े होके, या फिर कोई कंपनी में काम करेंगे, या आप खुद अपना एंटरप्रेन्योरशिप खोलेंगे. जिस किसी भी व्यवसाय में आप जाते हैं, आपको टेक ट्रांसफ़र जानना बहुत ज़रूरी है. तो एक तो है, मैं ये टॉक दे रहा हूँ इसलिए क्योंकि आप लोग सीखें, जानें इसके बारे में, और दूसरा मैं इसलिए आपको ये टॉक दे रहा हूँ कि आप लोग अगर इस एरिया में काम करना चाहते हैं खुद, जैसे मैं कर रहा हूँ, तो ये भी आपके लिए एक बहुत ही बड़ा अपॉर्चुनिटी है. और इंडिया में बहुत जोर शोर से ये इस पर्टिकुलर चीज़ का प्रचार होने वाला है. इसका मैं दावे के साथ कह सकता हूँ अगले 10 सालों में ये एरिया बहुत ही प्रोलिफरेट करेगा. और मैं इस तरह इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं खुद इंडियन ऑर्गेनाइजेशंस में शामिल हूँ, और कई ऐसी चीज़ें हैं जिसके लिए मैं इंडियन रिसोर्सेज में हेल्प कर रहा हूँ. और US has been sort of on the fringes where they have been doing this for a long time. So किसी तरह से जिस तरह से मैं उनको मतलब कोशिश कर रहा हूँ हेल्प करने के लिए, वही मेरे लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और अहम है. सो आई एम काइंड ऑफ इंटीग्रेटेड इन दिस प्रोसेसेस इन अ वे दैट इवेंचुअली आई कैन बी ऑफ सम बेनिफिट टू द टेक ट्रांसफर कम्युनिटी इन इंडिया. सो क्विकली मैंने जैसे बताया, टेक ट्रांसफर इज अ बिग इनिशिएटिव, और मैं शायद शुरुआत ही करूंगा कुछ सक्सेस स्टोरी से, ताकि आप लोग समझें ये एरिया क्या है. और मैं एक डिस्क्लेमर वैसे ही देना चाहता हूं क्योंकि मुझे नहीं मालूम ऑडियंस कितना है या ऑडियंस का किस तरह का एजुकेशनल बैकग्राउंड है. तो मैं ये सारा जो टॉक है वो बहुत ही डम्ब डाउन वर्जन दूंगा, यानी कि बहुत ही नीचे स्तर पर दूंगा, बहुत ही ईजी स्तर पर दूंगा. इनके ऑब्वियसली बहुत रैमिफिकेशन है, बहुत एडवांस लेवल में भी है ये सारे टॉपिक्स, लेकिन मैं क्योंकि इस प्लेटफॉर्म में आप लोगों को देख नहीं पा रहा या आपसे सवाल जवाब नहीं कर पा रहा, इसलिए मैं सब कुछ बहुत ही ईजी रखूँगा, ये सोचते हुए कि अगर आपको और डिटेल में जाना है या कुछ सवाल आपको हों, आपके हों, तो आप मुझे
वो लिख के दे सकते हैं और मैं आई विल बी मोर देन हैप्पी टू आंसर. सो इन द यूएस टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हैज बीन फॉर मेनी इयर्स, पर्टिकुलरली 1980 में एक एक एक्ट आया था जिसको कहते हैं बायडोल एक्ट. आपको मालूम होगा आप जो रिसर्च करते हैं यूनिवर्सिटीज में, तो ये रिसर्च का जो जो पैसा आता है वो ज्यादातर गवर्नमेंट से आता है. तो ये पैसे जब गवर्नमेंट से आए, आपने रिसर्च किया, रिसर्च करने के बाद आपने सोचिए आपने कुछ आविष्कार किया, कुछ नया इन्वेंट किया, तो ये इन्वेंशन जाएगा कहाँ? तो इन्वेंशन को आप कहाँ पे बता सकते हैं कि भाई मेरा इन्वेंशन है, इसका ओनरशिप मेरा है, मुझे इसके बारे में मुझे इसको इवेंचुअली कुछ करना है इस इन्वेंशन को लेके. तो उसको करने के लिए बायडोल एक्ट करके एक एक्ट आया था यूएस में 1980 में, जिसमें गवर्नमेंट ने ये कहा था कि भाई जहाँ से भी पैसे आपके आ रहे हों वो ठीक है, लेकिन यूनिवर्सिटी विल हैव एक्सक्लूसिव राइट्स टू द ओनरशिप ऑफ दैट पर्टिकुलर इन्वेंशन. तो अगर आप जैसे फर्ज कीजिए आप ट्रूबा में काम कर रहे हैं और ट्रूबा में आपने कुछ शोध किया, शोध के बाद आपने उसको इन्वेंट किया, तो उसका जो ओनरशिप होगा, जो भी इन्वेंशन होगा, वो ट्रूबा को होगा, बजाय इसके कि वो गवर्नमेंट उसको ओन करे. तो उसका एक अच्छा इम्पैक्ट हुआ कि हर एक यूनिवर्सिटी सिंस 1980 हियर इन द यूएस स्टार्टेड डेवलपिंग देयर ओन टेक्नोलॉजी ट्रांसफर ऑफिस. तो मेरे भी ऑफिस में जैसे कोई भी इन्वेंटर हो, वो अगर कुछ इन्वेंट करता है तो वो मेरे पास आता है और मैं उसको इवेंचुअली सॉर्ट ऑफ मार्गदर्शन करता हूँ कि वो कहाँ पे जाएगा. तो इस तरह का काम जो है वही टेक ट्रांसफर है जैसे मैंने आपको पहले बताया. और इस तरह के काम को करने के लिए हमारे पास दो जरिए हैं. तो इन्वेंशन हुआ तो इन्वेंशन के बाद हम लोग उसको क्या करें, किस तरह से उसको इवेंचुअली डेवलप करें. एक ड्रग मॉलिक्यूल हुआ जैसे कोई कैंसर एंटी कैंसर थेरेपी के, तो ये ड्रग मॉलिक्यूल प्रोफेसर ने इन्वेंट किया और ड्रग मॉलिक्यूल को एप्लीकेशन लाने के लिए मुझे लेट्स से एस्ट्राजेनेका से कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा. तो मेरा काम ये होगा कि उस पर्टिकुलर ड्रग मॉलिक्यूल को लेके मैं एस्ट्राजेनेका के पास जाऊँ और उनको ये बताऊं कि हमारे पास ये इन्वेंशन है, आप इसको लीजिए, उसको फिर कमर्शलाइज कीजिए. या अगर एस्ट्राजेनेका नहीं हुआ तो एक छोटा कंपनी या स्टार्टअप होगा, तो ये भी एक जरिया है जिसके जरिए से हम लोग इस पर्टिकुलर इन्वेंशन, इस तरह के इन्वेंशन को ट्रांसफर कर सकते हैं. तो दो ही जैसे बड़े व्हीकल्स हैं, वो एक बड़े कंपनी और एक छोटा स्टार्टअप जिसके जरिए हम लोग इस टेक्नोलॉजी को ट्रांसफर कर सकते हैं. और इस ट्रांसफर से मैंने राइट हैंड साइड में कुछ जनरली आइडियाज दिया है कि भाई 20 साल पिछले 20 सालों में फॉर इंस्टेंस यूनिवर्सिटीज में 200 से अधिक वैक्सीन और ड्रग्स हम लोगों ने इन्वेंट किया, शायद कोविड का ड्रग भी किसी यूनिवर्सिटी से यहीं से आए. तो ये जो है ये टेक ट्रांसफर के जरिए ही होगा और इसका ऑब्वियसली फाइनेंशियल इम्पैक्ट बहुत ही बड़ा है. जैसे आपने देखा $865 बिलियन टू द ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट ऑफ द यूएस इकोनॉमी. तो ये एक एक बहुत ही बड़ा मुद्दा है जो अभी भी इंडिया में थोड़ा सा पिछड़ा हुआ है इंडिया, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले 10 सालों में इसमें काफी तरक्की होगी और इट्स इवेंचुअली गोइंग टू बी ऑफ सम बेनिफिट टू द सोसाइटी. तो मैं क्विकली जस्ट फॉर द जनरल अंडरस्टैंडिंग ये बताता हूँ कि सम ऑफ द सक्सेस स्टोरीज, आप लोगों को मालूम हो ना हो ये मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं आपको जस्ट दिखाता हूँ कि इनोवेशन इन द रियल वर्ल्ड कैसे हैं. जैसे आप लोग यूज करते होंगे एलेग्रा. एलेग्रा एक ऐसा ड्रग है जो एंटी एलर्जिन है, एक यूनिवर्सिटी में डेवलप किया था, जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी यहाँ वाशिंगटन डीसी में. तो ये अगेन एक प्रोफेसर ने इन्वेंट किया था, उसको इवेंचुअली एक कंपनी ने मार्केट किया और अब ये ड्रग जो है $221 मिलियन का रेवेन्यू देता है और यूनिवर्सिटीज में पैसे उसके वापस आते हैं. वैसे ही ऑन द राइट हैंड साइड यू विल सी यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिसिन. कल आपने विस्कॉन्सिन से एक स्पीकर को सुना, तो उसी स्टेट से एक आविष्कार हुआ था ब्लड थिनर का, जो कि आप लोग शायद बेबी एस्प्रिन आप लोग लेते होंगे. तो उस तरह का एक ब्लड थिनर का आविष्कार हुआ था, एक ड्रग जो कि कमर्शियल मार्केट में अभी है और आप लोग लेते हैं, और वो भी इस जरिए से टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के जरिए से हुआ है. वैसे ही एक नेजल फ्लू मिस्ट के नाम से एक ड्रग है जो आप इंजेक्ट नहीं करते लेकिन नाक में डालते हैं उसे एज ए फ्लू मिस्ट स्प्रे से, और वो जो है डिलीवरी मैकेनिज्म वो भी एक यूनिवर्सिटी में यहाँ पे यूएस में डेवलप किया गया था, यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन. गूगल आप लोग सभी यूज़ कर रहे हैं, आप लोगों को मालूम होगा गूगल भी स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से का बना हुआ है, दो छात्रों ने उसे बनाया था और वो आप लोगों के हाथ में है अभी.
और हाथ में आपके है इसलिए क्योंकि ये जो डेवलपमेंट था वो टेक ट्रांसफर प्रोफेशनल्स के जरिए हुआ है इस पर्टिकुलर का. और वैसे ही सैकड़ों ऐसे एग्जांपल्स हैं, मैं हर एक का नाम तो नहीं लूंगा, लेकिन आप लोगों को शायद इससे अंदाजा लग गया होगा कि हर एक टेक्नोलॉजी जो डेवलप होता है यूनिवर्सिटी में रिसर्च या शोध के जरिए वो इवेंचुअली मार्केट प्लेस में पहुंचता है और आप लोग जाने अनजाने में उसको यूज कर रहे हैं अभी. और शायद आपको इसके बारे में जो बिहाइंड द सीन्स जो हुआ है उसके बारे में नहीं पता, लेकिन उसी के बारे में मैं आज थोड़ा सा आपको विस्तारित जानकारी दूंगा. इसी तरह के एग्रीकल्चर एरिया में भी बहुत ऐसे टेक्नोलॉजीज हैं. बॉटम राइट हैंड साइड में मेरा एक दोस्त है यहाँ पे वॉशिंगटन स्टेट यूनिवर्सिटी में, जिसने एक बहुत ही अच्छा और इम्पोर्टेंट मेथोडोलॉजी डिवेलप किया था जिसमें से ट्री स्पीशीज 1 से 2.5 लाख एक साल में किस तरह से डेवलप किया जाता है वो कंपनी के जरिए उसने डॉक्टर धींगरा जिस उन्होंने आविष्कार किया था उसकी यूनिवर्सिटीज में उसको इवेंचुअली कमर्शलाइज किया गया और ये अभी आपके हाथों में. इस तरह का एंटी पेस्टिसाइड वाटर एग्रीकल्चरल वाटर प्योरिफिकेशन सिस्टम प्रिजर्वेशन क्रॉप यील्ड, इस तरह के कई इन्वेंशंस हैं जो कि यूनिवर्सिटीज में डेवलप किए गए हैं और इवेंचुअली लेके वो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर में इस्तेमाल हुए हैं. इंडिया में टेक्नोलॉजी ट्रांसफर बायडोल के जरिए नहीं होता जो मैंने आपको कहा है, तो यूनिवर्सिटीज का ओनरशिप नहीं होता. लेकिन अगर आपको किसी भी चीज का आविष्कार आपने किया हो या आपको किसी भी माध्यम यूज करना हो जिसके जरिए आप कोई अपना इन्वेंशन को कमर्शलाइज करना चाहें, तो ये मैंने कुछ एजेंसीज के नाम लिखे हैं. ये कॉम्प्रिहेंसिव नहीं है लेकिन इस एजेंसी में आप लोग जा सकते हैं, जाके आपने अपने इन्वेंशंस को यहाँ पे रिवील कर सकते हैं और ये एजेंसीज इवेंचुअली आपको हेल्प कर सकते हैं उसको ट्रांसफर करने के लिए. इसका अगर ट्रांसफर होता है सक्सेसफुली तो इसका जो रिसोर्सेज जो बनता है इवेंचुअली वो एक माध्यम जिसको हम लाइसेंसिंग कहते हैं उससे बनता है और ये रिसोर्स जो है उसमें से थोड़ा पोर्शन आप लोगों को एज एन इन्वेंटर वापस मिलता है. तो इसके बारे में भी मैं आपको जरा बताऊंगा. तो इसका जो है नॉट ओनली इज द इम्पैक्ट ऑन सोसाइटी इन दैट यू हैव इन्वेंटेड समथिंग एंड हैव गिवन इट ऑफ फॉर पीपल टू इवेंचुअली यूज इट, बट यू ऑल्सो गेट सम डिविडेंड्स बैक बाय वर्च्यू ऑफ रेवेन्यूज दैट कैन कम बैक. तो मैं पर्सनली इस एरिया में, मैंने जैसे कहा तकरीबन 15 साल से मैं इस एरिया में हूँ और कई क्योंकि मैं हिंदुस्तानी हूँ खुद फ्रॉम बर्थ ऑफ कोर्स नाउ आई एम यूएस सिटीजन. मैं आई एम रियली प्राउड टू बी इन अ गैदरिंग वेयर आई हेल्प मोस्ट ऑफ द इंस्टीट्यूट्स एंड एजेंसीज अराउंड द वर्ल्ड स्पेसिफिकली इन इंडिया इन डेवलपिंग दिस टेक्नोलॉजीज. और ये मैंने एक स्लाइड दिया बिल्कुल कोविड शुरू होने से पहले, लिटरली आई थिंक अ वीक बिफोर दैट एक डेलीगेट आया था इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट से जिनको हम लोगों ने 2 दिन का ट्रेनिंग दिया था और बीच में डॉक्टर हर्ष बायस हैं वो भी मध्य प्रदेश के ही हैं और यहाँ पे एक प्रोलिफिक इन्वेंटर इनोवेटर हैं जिनका टेक्नोलॉजी हमने इन्वेंट किया. तो उनके साथ उन्होंने ये पूरा स्पीयर हेड किया ये वर्कशॉप और तो डेलीगेट यहाँ आए थे और हम लोगों ने उनको थोड़ा सा एक्सपोजर दिया इस वर्कशॉप के माध्यम से कि हम लोग क्या करते हैं एंड हाउ वी कैन हेल्प associations and in institutes like Indian Agriculture Institute to develop these technologies to the next level. Quickly, mera university hai ye. This is University of Delaware. Aap logon ko malum hai ki nahi malum, I'm not sure. Lekin Delaware is basically the second smallest state in the US. It's a very small state and University of Delaware is very prolific. Isme hum log ka existence has been back in the mid 1700s. तो हम लोग तकरीबन 250-300 ईयर्स से यहाँ पे हैं. एजुकेशन एंड रिसर्च इज़ आर बिगेस्ट सॉर्ट ऑफ अपोस्टल. जो बाइडन, जैसे मैंने कहा, जो शायद अगला यहाँ के यूएस के अगले प्रेसिडेंट होंगे वो यहीं के हैं, हमारी स्टेट के. इनफैक्ट उनका दफ्तर मेरे दफ्तर से बहुत दूर नहीं है, बिल्कुल पैदल है वहाँ का. एंड हमारा एग्जिस्टेंस जो है लोकलाइजेशन, अगर आपको जियोग्राफी मालूम हो यूएस का, इज़ बिटवीन न्यूयॉर्क and Washington DC. So our strategic location bahut hi strategic hai aur campus is very very beautiful. Like I said, established in 1743, we have a very strong history of research.
और हमारे यहाँ पे तकरीबन 145 मिलियन का रिसर्च होता है जिसके माध्यम से हम लोगों के पास इन्वेंशन डिस्क्लोजर आते हैं. तकरीबन 40-50 इन्वेंशन हमारे ऑफिस में हर साल आते हैं जिसको हम लोग ट्रांसफर करने की कोशिश करते हैं. तो ये हमारा ऑलमोस्ट फुल टाइम काम है. इसके अलावा भी काफ़ी सारे काम होते हैं लेकिन उन इन्वेंशन को हम लोग पैटर्न्स फाइल करते हैं. जैसे मैंने देखा है आंकड़ों में 132 पैटर्न्स हमारे पास हैं यहाँ पे और हम लोगों ने इवेंचुअली 65 ऐसे टेक्नोलॉजीज हैं जिसको कमर्शली सक्सेसफुल पाइपलाइन में हम लोगों ने डाला है थ्रू लाइसेंसिंग. और 31 स्टार्टअप्स हम लोगों ने यहाँ पे हमारे एग्जिस्टेंस में हम लोगों ने किया. जिस ऑफिस में मैं काम करता हूँ उसका नाम है ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक इनोवेशंस एंड पार्टनरशिप्स और ये तकरीबन 10 साल का एग्जिस्टेंस है जहाँ पे मैं इवेंचुअली काम यहाँ से करता हूँ. कुछ टेक्नोलॉजीज जो हम लोगों ने बनाए हैं, आप लोगों में से कई ऐसे होंगे जो शायद इंजीनियरिंग में हैं. तो एक ऐसा टेक्नोलॉजी जो मैंने शुरू में देखा है वो है शेयर थिकनिंग फ्लूइड. वो ऐसा एक टेक्नोलॉजी है जो कि नैनो मटीरियल से बनाया गया था और अगर आप जिन्होंने इसको आविष्कार किया है डॉक्टर नॉम वैगनर के लैब में जाएं तो शायद आपको ऐसा लगे कि वो लोग मैजिक कर रहे हैं क्योंकि ये दूसरा बीच वाला पिक्चर जो है उस वो दर्शाता है ये क्या एग्जैक्टली है. तो आप लैब में जाएंगे वो आपके एक कपड़ा दे देंगे उस आपके हाथ में और कपड़े के साथ साथ एक छुरा दे देंगे और कहेंगे कि भाई इस छुरे से इस कपड़े को पियर्स करके दिखाइए. तो आप जितना भी कोशिश करें इट्स लाइक मैजिक, ये बिल्कुल पियर्स होगा नहीं. आप जितना भी कोशिश कीजिए वो इसलिए क्योंकि जो नैनो मटेरियल है ये मटेरियल जो है कॉन्फर्मेशन चेंज करता है. ये कपड़े से टेक्सटाइल मटेरियल से ऑटोमेटिकली इट बिकम्स शियर थिकनिंग और बिल्कुल रॉक सॉलिड एक मटेरियल बन जाता है जिसके थ्रू आप लोग इसको जो छुरी या चाकू है वो बिल्कुल ये कर ही नहीं सकते. तो हाउ डज दैट वर्क? इट्स वेरी इंटरेस्टिंग टेक्नोलॉजी और हम लोगों ने उसको लिया. फिर हम लोग सोच रहे थे इसको क्या करें तो ऑटोमेटिकली ऑफ कोर्स जब ये इन्वेंशन हुआ था तो इराक में वॉर चल रहा था तो उन सोल्जर्स के लिए बुलेट प्रूफ मटेरियल के लिए ये बनाया गया था तो इट वाज अ ग्रेट वैल्यू. लेकिन साथ में जो बना उसके साथ वो है कुछ अपैरल मटेरियल फॉर वुमेन यूज. सो इसको एक्चुअली अभी आप देखें तो ये टेक्नोलॉजी रीबॉक करके एक कंपनी है जो आप लोगों को मालूम होगा. उन लोगों के पास वुमेन स्पोर्टिंग मटेरियल और टी शर्ट जो बनाते हैं उनके लिए बनाया हुआ है. तो दैट्स एन एप्लीकेशन दैट दे हैव यूज्ड इट. सो शुरुआत हुआ था एक शियर थिकनिंग फ्लूइड से जो कि एक ऐसा मटेरियल था जो सीम्ड लाइक मैजिक हैज नाउ गॉन इनटू एन एप्लीकेशन वेयर इट इज बीइंग यूज्ड फॉर वुमेन अपैरल एंड ब्रेसियर्स बाय द कंपनी रीबॉक. So, ये माध्यम जो है जिस उसी को हम टेक ट्रांसफर कहते हैं. हमको मालूम नहीं था कि इन्वेंशन कहाँ से कहाँ पहुंचेगा लेकिन अभी इट्स वन ऑफ द बिग रेवेन्यू जनरेटर्स. सिमिलरली नीचे हम मैंने पिक्चर दिया है डॉक्टर हर्ष बायस का जैसे मैंने बताया था. वो भी उन्होंने भी एक टेक्नोलॉजी का शोध किया है एक बैसिलस सेटिलस करके एक ऑर्गेनिज्म है जो कि प्लांट ग्रोथ स्टिमुलेशन करता है और प्लांट पैथोजेनिक रेजिस्टेंस बढ़ाता है. और ये टेक्नोलॉजी अभी BASF के हाथ में है. BASF जो पेस्टिसाइड मैन्युफैक्चर करते हैं और ये टेक्नोलॉजी काफ़ी मतलब रेवेन्यू जनरेट कर रहा है. वैसे ही और टेक्नोलॉजीज हैं जैसे आर्टिफिशियल मसल पावर. एक एक ग्रुप ने आर्टिफिशियल लेग्स बनाए हैं बच्चों के लिए जिन्हें सेरेब्रल पॉल्सी है जिनका मतलब उनको चलने में मुश्किल होता है. तो इस ग्रुप ने जो है जो हमारे मसल्स हैं जिस तरह का उसको कम्प्लीटली आर्टिफिशियली बनाया है और उन बच्चों को जिनको सेरेब्रल पॉल्सी है उनको ये दिया जा रहा है मेडिसिन. अभी फिलहाल इट्स इन द पाइपलाइन फॉर कमर्शलाइजेशन लेकिन ये टेक्नोलॉजी इवेंचुअली यूज में आएगा फॉर फॉर वर्ल्ड वाइड एप्लीकेशन. इसके अलावा एक और टेक्नोलॉजी जिसमें मैं खुद काफ़ी हद तक काम करता रहता हूँ वो है नर्सेस के लिए मेडिकल डिवाइस टेक्नोलॉजीज. ये जो दो लेडीज हैं मेरे पास बैठे हुए हैं इन दो ये दो नर्सेस हैं हमारे यूनिवर्सिटी में जिन्होंने एक ऐसा डमी बनाया है जिससे जो नर्स के स्टूडेंट्स हैं वो सीख पाए किस तरह से कुछ सर्जरीज किए जाते हैं. तो ये बेसिकली डमीज हैं जिसको अगर आप किसी ट्रेनी नर्स को दें तो वो बिना एक्चुअल पेशेंट्स के इस्तेमाल किए
ये जो है सर्जरीज को वो खुद सीख सकते हैं, और छोटे छोटे सर्जरीज हैं जैसे कैथेटराइजेशन है या ट्रैकियोस्टोमी है, तो इस तरह का जो भी है वो ये लोग खुद कर सकते हैं। और इस प्रोडक्ट का कमर्शलाइजेशन फिलहाल चल रहा है, और यूएस, यूरोप और चाइना में ये काफ़ी हद तक बिकने भी लगा है। इसी तरह से ड्रग मॉलिक्यूल्स भी हैं काफ़ी, आप लोगों को सभी को मालूम होगा, आप लोग फार्मेसी के स्टूडेंट हैं, कि एक ड्रग को मार्केट में लाने के लिए या वैक्सीन को मार्केट के लाने के लिए कितना ज़्यादा एफर्ट लगता है। तो इसमें ऑब्वियसली जो शुरुआत का पोर्शन है जो पर्पल में दिखाया गया है बिल्कुल बाएं तरफ, वो यूजुअली यूनिवर्सिटीज में होते हैं। जैसे हम लोगों ने कोई ड्रग, नया ड्रग मॉलिक्यूल निकाला, पर्टिकुलरली फॉर कैंसर रिसर्च फॉर इंस्टेंस, जिसको हम लोगों ने स्क्रीन किया, करने के बाद हम लोगों ने एफिकेसी देखी। तो यहाँ पे ये जो अर्ली ड्रग डिस्कवरी फेज है वो यूनिवर्सिटीज वगैरह करती हैं, और करने के बाद किसी कंपनी को देना पड़ता है ताकि वो लोग उसको आगे ले जा सकते हैं। जैसे प्री क्लिनिकल स्टडीज हुआ या क्लिनिकल डेवलपमेंट हुआ, FDA रिव्यू हुआ, या फिर ऑब्वियसली पोस्ट मार्केटिंग मॉनिटरिंग हुआ, ये जो आगे का जो काम है पहले बॉक्स के बाद, ये ज़्यादातर कंपनियां करती हैं। लेकिन हम लोग जैसे टेक ट्रांसफर प्रोफेशनल्स हैं वो इसको आगे बढ़ाने का काम करते हैं। सो बिटवीन द फर्स्ट बॉक्स एंड द सेकेंड बॉक्स, ये जो काम है ये हम लोग प्रोलिफिकली करते हैं, पर्टिकुलरली इन द फेज ऑफ इन द केसेस ऑफ फार्मास्यूटिकल ड्रग्स। और इसके करने का जो विधि है वो भी जैसे मैं आगे में बताऊंगा वो काइंड ऑफ सिमिलर है, एंड इट्स वेरी क्लोज टू मेनी अदर टेक्नोलॉजीज। यहाँ पे मैंने एक पिक्चर दिखाया एक पैनक्रियाटिक ड्रग का, जिसमें मैंने हेल्प किया था साइंटिस्ट को, पैनक्रियाटिक कैंसर ड्रग है जिसको साइंटिस्ट को हेल्प किया था उनको टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ाने के लिए। तो जस्ट जनरल आइडिया है। अब मैं एक ऐसा टेक्नोलॉजी दिखाऊंगा जो मेरे ही हाथ में पड़ा, लेकिन आप लोगों को शायद हैरत होगी ये जान के कि किस तरह से ये आया था। सो ये दो इन्वेंटर्स हैं, इनका नाम है जॉन एलियस एंड वेन वेस्टमैन। ये हमारे दफ्तर में आए, उन्होंने कहा कि मैंने एक नया जो है कीबोर्ड आविष्कार किया है, और ये कीबोर्ड जो है वो उन लोगों के लिए है जिनके थंब में प्रॉब्लम होता है, कि वो लोग कीबोर्ड को इसको प्रेस नहीं कर पाते, उनके थंब में कुछ इश्यूज हैं। तो उन्होंने कहा कि भाई ये कीबोर्ड जो है ये जैसे कन्वेंशनल कीबोर्ड है जिसमें हम लोग दबा दबा के कीबोर्ड कीज को हिट करते हैं, वो ऐसा नहीं है। ये जो है एक ग्लास के ऊपर बना हुआ है, और हम लोग जैसे उसे टच करें उंगलियों से तो वो ऑटोमेटिकली सेंस करते हैं। तो जिनको थंब में प्रॉब्लम है, फिंगर्स में प्रॉब्लम है, कोई मसल प्रॉब्लम है, उनको ये जो कन्वेंशनल कीबोर्ड है वो ज़रूरत नहीं होगी, ये कांच का कीबोर्ड है ये काफ़ी है। तो आप लोगों को शायद हैरत होगी ये जान के कि हम लोगों ने तब इसको बिल्कुल सराहा नहीं था, उसको हम लोगों ने इसको देखा देखे कहा भाई ये क्या है, अभी क्या फ़र्क पड़ता है लोगों को, ये जो कीबोर्ड यूज़ करते हैं वो तो ठीक ही है, मतलब प्रेस करते हैं तो आ जाता है, आई डोंट थिंक इट्स अ बिग मार्केट। तो हम लोगों ने उसको काफ़ी अनदेखा कर दिया। लेकिन ये जो है दोनों इवेंचुअली इन दोनों ये एक प्रोफेसर हैं एक पोस्ट डॉक थे, उन्होंने अपना कंपनी शुरू किया फिंगर वर्क्स करके, और कंपनी शुरुआत करने के बाद काफ़ी उनको शोहरत प्राप्त हुई, और ऐसा हुआ कि हम लोगों ने टेक्नोलॉजी उनको दे दिया कि भाई आप जो करना है कीजिए, हम लोग तो भाई इसको कुछ नहीं करेंगे। बहुत खुश हुए जान के, लेकिन मुझे नहीं लगता कि हमारा यहाँ पे मार्केट इतना है, हम लोगों के पास समय नहीं है इस तरह की चीज़ों को मार्केट करने के लिए। अब आप हैरत इसलिए आपको हुआ होगा क्योंकि ये जो टेक्नोलॉजी है वो हर एक जहाँ जो भी आप लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं मेरा ये टॉक सुन रहे हैं उनके पास है। आप लोग शायद सोचेंगे ये टेक्नोलॉजी है क्या। अब हैरत इसलिए होगा क्योंकि इनका जो कंपनी है उन्होंने काफ़ी शोहरत प्राप्त की, और फिर स्टीव जॉब्स जो हैं तब वो 2003 का ये स्टोरी है, तो वो तब जिंदा थे, उन्होंने इनको सुना सराहा पराया। और स्टीव जॉब्स के दिमाग में क्या था, स्टीव जॉब्स के दिमाग में था कि वो अपना नया आईफोन निकालेंगे, तो ये टेक्नोलॉजी जो है उन्होंने इस कीबोर्ड से अपना आईफोन में निकाला। और मैंने इसलिए ये कहा कि आपके पास होगा क्योंकि ये टेक्नोलॉजी जो है आज टच स्क्रीन के नाम से जाना जाता है, और ये टेक्नोलॉजी मेरे ऑफिस से हम लोगों के नाक के नीचे से निकल गया और हम लोग उसको कुछ कर नहीं पाए, तो काफ़ी दुख की बात है। लेकिन ऐसा होता है कई बार कि टेक्नोलॉजीज आते हैं हमारे यहाँ, जैसे मैंने कहा 40 से 50 टेक्नोलॉजीज नए नए आविष्कार आते हैं हमारे यहाँ, और हम लोग उसको अनदेखा कर देते हैं क्योंकि हमें पता नहीं चलता कि भाई टेक्नोलॉजी किस काम का है, जिस वजह से थोड़ा सा परख, थोड़ा सा फॉरसाइट बहुत जरूरी होता है।
तो अब मैं थोड़ा आगे बढ़ रहा हूँ. तो मैंने अभी तक सक्सेस स्टोरी आपको बताया, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर क्या है ये बताया. आगे बढ़ते हुए मैं आपको सिर्फ एक जो दिखाना चाहता हूँ वो है कि हम लोग अपना जो काम करते हैं वो करते कैसे हैं. तो बेसिकली क्या है टेक्नोलॉजी ट्रांसफर, जैसे कहा, ये जो मेथोडोलॉजी है वो ये है कि शुरुआत में तो रिसर्च होता है. रिसर्च के बाद अगर आपने कुछ इन्वेंट किया तो वो उसका नंबर टू डिस्क्लोजर होके हमारे पास आता है. हम लोग उसको इवेल्युएट करते हैं. इवेल्युएशन करने के बाद इसको प्रोटेक्शन देते हैं. प्रोटेक्शन का मतलब हम लोग उसको इवेंचुअली ओनरशिप देते हैं कि भाई इन फलाना साइंटिस्ट ने इन्वेंट किया था, तो हम लोग उनको इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी प्रोटेक्शन देते हैं, यानी कि पैटर्न देते हैं या कॉपीराइट देते हैं या ट्रेडमार्क देते हैं. और फिर प्रोटेक्शन देने के बाद हम लोग इसका कोलैबोरेटर ढूंढते हैं कि भाई ये इन्वेंशन तो आया, लेकिन इसका कौन कौन सा ऐसा कंपनी है जो इसको लेना चाहता है. और अगर बाय चांस कंपनी मिलता है और चॉइस अच्छी होती है, तो हम लोग क्या करते हैं उस पैटर्न को उस कंपनी को देते हैं, जिसको एक एग्रीमेंट के जरिए किया जाता है, उसको हम लाइसेंसिंग कहते हैं. तो कंपनी को हम लोग दे देते हैं वो पैटर्न, कहते हैं कि भाई हम लोग यूनिवर्सिटीज में हैं, हम लोग तो प्रोडक्ट बना नहीं सकते, आप लोग इसको बनाइए. और ये जरिया जो है उसको लाइसेंसिंग कहते हैं. और उस कंपनी के ऊपर रहता है कि वो लोग किस तरह से उस लाइसेंस को लेके टेक्नोलॉजी को कमर्शलाइज करें. जैसे मैंने आपको कहा कि स्टीव जॉब्स ने हमारा टेक्नोलॉजी लिया, उनके दिमाग में आईफोन था, तो उन्होंने उस टेक्नोलॉजी को आईफोन में लगाया, कीबोर्ड में नहीं. तो ये जो है ये काम जो कंपनियां हैं जो करती हैं वो करती हैं. तो एक छोटा सा प्रोसीडियरल जो मैंने अभी थोड़ा थोड़ी देर पहले बताया उसी को दर्शाते हुए हम लोग करते हैं ये है कि सभी इन्वेंटर्स को कहते हैं कि भाई एक इन्वेंशन डिस्क्लोजर फॉर्म है, उसको भरिए. और भर के कॉन्फिडेंशियली हम लोगों को ये इस फॉर्म के जरिए हमें बताइए. तो उसमें सब कुछ डिटेल होता है कि किसने इन्वेंट किया, कैसे किया है, ये इन्वेंशन नया है कि नहीं, इसको इसको किसी और ने किया भी है या नहीं. तो ये इन्वेंशन डिस्क्लोजर फॉर्म में होता है. उसको भरने के बाद वो हमारे पास आते हैं, हम लोग उनके साथ बाकायदा 2-3 घंटे स्पेंड करते हैं. और करने के बाद इन्वेंशन को लेके हम लोग सर्च करते हैं कि भाई ये इन्वेंशन पहले हुआ भी है कि नहीं. कई बार ऐसा होता है कि इन्वेंशन एक्चुअली हो चुका होता है. अगर ऐसा होता है तो हम लोग उनको वापस भेज देते हैं कहते हुए कि भाई इन्वेंशन तो बढ़िया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये ऑलरेडी हो चुका है, जिस वजह से आप लोगों को प्रोटेक्शन नहीं मिल रहा और कमर्शलाइज होना ज़रूरी नहीं है. अगर नहीं हुआ होता अगर इन्वेंशन, तो हम लोग ये जो स्पोक्स जो आपको दिख रहे हैं, इन स्पोक्स के जरिए हम लोग इन्वेंशन को इवेंचुअली कैप्चर करते हैं. सबसे बड़ा जो है वो है पैटर्न्स. तो पैटर्न्स या पेटेंट्स जैसे इंडिया में कहते हैं. तो अगर तो ये बहुत नॉवल हुआ और अगर हमें ऐसा लगता है कि बहुत ही बढ़िया टेक्नोलॉजी है, तो उसको पेटेंट फाइल करते हैं. और अगर पेटेंट फाइल हम लोग किसी वजह से नहीं कर पाते हैं, तो ये और जो है जरिया है, जैसे ट्रेडमार्क है, रजिस्टर्ड डिज़ाइन है, कॉपीराइट है, कॉन्फिडेंशियलिटी है, ट्रेड सीक्रेट है, या अगर प्लांट्स हुआ तो प्लांट वेराइटीज है, इस तरह का प्रोटेक्शन हम लोग करते हैं. तो हम लोगों को मतलब बिकॉज वी आर टेक ट्रांसफर प्रोफेशनल्स, इन चीज़ों का काफ़ी अच्छा ज्ञात है, हम लोग जानते हैं इसे. और इसको जो है ना डायरेक्शन जो है जो ज़्यादातर इन्वेंटर्स को नहीं होता, वो हम लोग उनको देते हैं कि उनको सिखाते हैं कि भाई हाउ यू डू इट. एंड बट दे डोंट हैव टू डू एनीथिंग, इट इज वी हैव टू डू इट जस्ट विद द इंफॉर्मेशन दैट दिस इज हाउ इट इज टू बी डन. तो इस तरह का जैसे हम लोगों ने इसको करने के बाद इवेंचुअली वी एंड अप कैप्चरिंग द इन्वेंशन. तो इन्वेंटर ने इन्वेंट किया, उसको हमने पैटेंट एज एन एग्जांपल फाइल किया. और पैटेंट फाइल करने के बाद वी लुक फॉर कंपनीज दैट मे बी हेल्पिंग इन कमर्शलाइजिंग द टेक्नोलॉजी. सो ये पैटेंट्स क्या होते हैं आप लोगों को शायद इसके बारे में मालूम है. और जो भी एक एक मुद्दे के बारे में मैं बता रहा हूँ, ये एक टॉपिक है अपने में. मतलब मैं आई कैन स्पेंड लिटरली अ होल डे ये जो पैटर्न्स का जो है एक वर्कशॉप मैं कर सकता हूँ. पूरा दिन लग जाएगा आपको समझाने के में कि ये पैटर्न्स क्या है. लेकिन जैसे मैंने कहा, इस टॉक में मैं ज़्यादा कंटेंट कवर करना चाहता हूँ ताकि आप लोग समझें हम लोग क्या करते हैं. और जो आप लोग शायद जब आप पढ़े होंगे या जब आप अपना करियर चॉइसेस करेंगे, आपको मालूम होना चाहिए ये क्या है. तो इसी वजह से मैं सब डिटेल्स में नहीं जा रहा, लेकिन क्वाइट क्विकली मैं ये बताना चाहता हूँ कि पैटर्न्स क्या होते हैं. पैटर्न इज द राइट टू एक्सक्लूड अदर्स फ्रॉम मेकिंग, यूजिंग, सेलिंग, ऑफरिंग फॉर सेल और इम्पोर्टिंग द क्लेम्ड इन्वेंशन. सो क्या है ये बेसिकली, दिस इज राइट टू एक्सक्लूड अदर्स फ्रॉम डूइंग वॉट यू हैव डन. जैसे आपने कुछ बनाया है
उसको आपको पैटर्न मिला, तो वो उस पैटर्न का, उस इन्वेंशन का आप किसी और को बनाने पे रोक डाल सकते हैं. इट्स अ नेगेटिव राइट दैट यू हैव. सो यू कैन टेल देम हूएवर इज यूजिंग योर इन्वेंशन किसी वजह से, गलती से या serendipitously, you can technically have the patent in your hand and go to that person and say, bhai sahab, ye patent mera hai, maine isko invent kiya hai, aap isko nahi kar sakte, aur agar aapko kuch karna ho, to mere zariye, mere through aana padega, yani ki mujhe kuch uska royalties ya kuch dividends aapko dena padega. That is what is the patent right. Aur patent, kisi bhi invention ko patent milne ke liye, char cheezon ki zarurat hoti hai. Ek, it should be useful, koi kaam ka to ho, aisa जैसे आलतू फालतू पैटर्न तो मिलना मिलने से रहा, तो इट शुड बी यूजफुल, इट शुड बी नॉवल. नॉवल का मतलब ये है कि भाई ये एक ऐसा इन्वेंशन होना चाहिए जो किसी और ने नहीं बनाया हो. थर्ड थिंग है, और जो बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा है, वो इट शुड बी नॉन ऑब्वियस. कि ये नहीं कि आपने एक इन्वेंशन यहाँ से लिया, एक इन्वेंशन वहाँ से लिया, लेकिन दोनों को जोड़ के एक इन्वेंशन बनाया. इस तरह का इन्वेंशन को पैटर्न नहीं किया जा सकता. तो इट शुड बी नॉन ऑब्वियस, ताकि ऐसा लगे कि आपने ये किया है, इस इन्वेंशन को इस तरह से बनाया है कि किसी और को मालूम ही नहीं था, या किसी और को ऐसा नहीं लगा कि इन्वेंशन हो सकता है दो अलग इन्वेंशन को जोड़ के. तो दैट्स इम्पॉर्टेंट फॉर यू टू गेट. एंड फाइनली, जो पैटेंट है, जो इन्वेंशन आपने किया है, वो आपको पब्लिकली डिस्क्लोज करना पड़ेगा. यानी कि आपने शायद देखा होगा कि इन्वेंशन जो है, अगर आप गूगल पैटर्न्स में डालें, तो आपको एक्चुअली वो इन्वेंशन सब कुछ, इन्वेंशन के बारे में सब कुछ दिखेगा. सो यू हैव टू गिव अप सीक्रेसी ऑफ दैट इन्वेंशन. सो यू हैव टू इवेंचुअली गो एंड पुट इट अप वेयर इट कैन बी सर्चेबल फॉर पीपल टू यूज इट. तो इस ये चार चीजें जो है बहुत ही जरूरी है किसी इन्वेंटर्स को पैटर्न्स पाने के लिए. और जैसे मैंने कहा, इसमें बहुत डिटेल्स हैं जो मैं अभी इसके बारे में बात नहीं करना चाह रहा, लेकिन इन जनरल चार चीजों पे आप पैटर्न्स आपको मिल सकता है. एक है मशीन्स, दूसरा है किसी प्रोसेस, कोई कोई प्रोटोकॉल आपने इन्वेंट किया है. फार्मास्यूटिकल ड्रग डेवलपमेंट में ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, प्रोसेसेस. या आपको कोई आर्टिकल्स ऑफ मैन्युफैक्चर पे आपको पैटर्न्स मिलना चाहिए, पर्टिकुलर मेडिकल डिवाइस में, तो ये भी आप पैटर्न कर सकते हैं. और चौथा और बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, कॉम्पोजिशन ऑफ मैटर. जैसे कोई भी कॉम्पोजिशन हुआ, जैसे एस्पिरिन हुआ फॉर इंस्टेंस, एस्पिरिन का जो कॉम्पोजिशन है वो किसी ने इन्वेंट किया था, और उस तरह की चीजें आप पैटर्न कर सकते हैं अगर आपको लगा कि आपने ये नया इन्वेंट किया. तो हम लोग इस तरह का पैटर्न्स को लेके उसको परखते हैं, समझते हैं, और समझने के बाद उसको उसको लाइसेंस करने की कोशिश करते हैं किसी कंपनी को. अब आपको शायद ये लगे कि भाई हम लोग तो इंडिया में हैं, मैं यूएस से बोल रहा हूँ, तो जरूर कुछ ना कुछ फर्क होगा आप लोग जिस तरह काम करते हैं और इंडिया में जिस तरह काम होता है. मेरा जनरली यही कहना है कि ज़्यादा फर्क नहीं है. इंडिया में पैटेंट लॉ, मैं तो कहूँगा सॉर्ट ऑफ न्यू है. अब इंडिया खुद ही एक नया देश है. हम लोग 70-80 साल से ही, हम लोगों का अब जब से हमें इंडिपेंडेंस मिला है तब से हम लोग हैं. ऑब्वियसली यूनाइटेड स्टेट्स यहाँ का इंडिपेंडेंस मिला था 1770s में, तो ऑब्वियसली this country in the US is much longer and more mature country. Lekin India ka jo patent system hai wo kafi had tak US ke sath similar hai, aur kuch similarities or dissimilarities maine yahan pe darshaya hai. Thode thode hain dissimilarities bhi, lekin for the most part it is very similar. Aur jinko patent mein dilchaspi hai, jo patent law padhna chahte hain, once again I will direct your resources to meet with people who are in that field. Aur main end mein jo hai thoda career advice bhi dunga, to ye kehna chahta hu, to agar aapko interest ho patent mein, to ye ek bahut hi acha well emerging jo hai career opportunity hai India mein kai students ke liye. To hum log kya karte hain, fir usko patents ko bana ke aur website mein usko dal dete hain, aur hum log dhoondte hain commercial partners. और कमर्शियल पार्टनर्स ढूंढने का विधि जो है वो बेसिकली लाइक एनी मार्केटिंग है, कि हम लोग जाते हैं उनके साथ, कंपनियों के लोगों के साथ मिलते हैं, बातें करते हैं, उनको बताते हैं हमारा इन्वेंशन क्या है. ये बोलते हैं कि भाई हमारा इन्वेंशन फलाना फलाना कारण से अच्छा है आप लोगों के इन्वेंशन से, और जब वो लोग सुनते हैं, सुनने के बाद पूछते हैं और इवेल्युएट करने की कोशिश करते हैं. हम लोग इवेल्युएशन के लिए मटीरियल्स भेजते हैं, वो इवेल्युएट करते हैं, करने के बाद कुछ ना कुछ अगर निकल आता हो, तो हम लोग ये जो दाहिने और मैंने जो टूल्स यूज लिखा है, इन टूल्स के जरिए उन लोगों को ये टेक्नोलॉजी देते हैं.
कॉन्फिडेंशियलिटी जरूरी है, इसलिए कॉन्फिडेंशियलिटी एग्रीमेंट होता है या मटेरियल्स ट्रांसफर एग्रीमेंट होता है जिसमें हम लोग मटेरियल्स देते हैं उन्हें, लेकिन उन पे काफ़ी हद तक रोक देते हैं कि आप मटेरियल्स यूज़ करें, इसे वैल्यूएट करें, लेकिन आगे किसी को नहीं दें ताकि टेक्नोलॉजी कहीं गुम ना हो जाए या खो ना जाए। सिमिलरली इवेल्युएशन होता है, इवेल्युएशन में एग्रीमेंट में कुछ क्लॉज होते हैं जिसमें हम लोग उनको बताते हैं क्या करना चाहिए, क्या क्या कर सकते हैं या क्या नहीं कर सकते हैं। ऐसे कई बार होता है कि वो लोग मटेरियल्स लेते हैं, लेने के बाद उसको मॉडिफाई करके कुछ और बना देते हैं और फिर कहते हैं कि वो मटेरियल तो अब हमारा है। तो इसको इन चीज़ों पर रोक डालने के लिए हम लोग एग्रीमेंट्स देते हैं। और इंटर इंस्टीट्यूशनल एग्रीमेंट एक ऐसा एग्रीमेंट है जिसमें दो इंस्टीट्यूट्स में थोड़ा अंडरस्टैंडिंग के मतलब कुछ क्लॉज रहते हैं जिस वजह से टेक्नोलॉजीज को मतलब ट्रांसफर किया जा सकता है। अगर सब कुछ ठीक हुआ, कंपनी ने इंटरेस्ट जताया, कहते हैं कि भाई मुझे ये चाहिए मॉलिक्यूल, किसी वजह से ये मॉलिक्यूल या ये इन्वेंशन, तो हम लोग करते हैं कहते हैं कि वाह वेरी गुड, आई एम वेरी हैप्पी, अब आप जो हैं हमारे लाइसेंसी बन गए, यानी कि हमारे पास पैटेंट है, हमारे पास इन्वेंशन है, हमारे पास जो इन्वेंटर है वो यहाँ हमारे यहीं काम करते हैं, उस ये जो है इन्वेंशन हमने आप लोगों को दिया और हम आपके लाइसेंसर बने और आप हमारे लाइसेंसी बने। और एक एग्रीमेंट होता है जिसको हम कहते हैं लाइसेंस एग्रीमेंट, जिसके जरिए हम लोग कहते हैं कि भाई आप हमारा आविष्कार को यूज कर सकते हैं, और उसमें कुछ क्लॉज देते हैं हम लोग कि यूज कर सकते हैं, कहाँ यूज कर सकते हैं, किस एप्लीकेशन में यूज कर सकते हैं, कहाँ कौन से ज्यूरिस्डिक्शन या टेरिटरीज में यूज कर सकते हैं, क्या आपको ये छूट दी जाती है कि आप आगे किसी और कंपनी से टेक्नोलॉजी डेवलप करें, उसको सब लाइसेंस कहते हैं, ये दे सकते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं वो एक लाइसेंस टर्म में लिखा जाता है, और जब कंपनियां ये लाइसेंसिंग टर्म्स एक्सेप्ट करती हैं, साइन करती हैं, तो ये कहते हैं कि ठीक है भाई, आपके आविष्कार के बदले में हम लोग आपको कुछ वापस देंगे। अब क्या वापस मिलेगा हमें, ज्यादातर तो हमें रॉयल्टीज वापस मिलती हैं। तो अगर तो ये टेक्नोलॉजी अगर बिके और बिकने के बाद अगर किसी काम का हुआ तो वो लोग फायदा करेंगे, तो उस फायदे का जो पोर्शन होगा वो लोग हम लोगों को वापस देंगे। या अगर कंपनी में कुछ इक्विटी हुआ, स्टॉक्स वगैरह हुआ, और कंपनी किसी वजह से मर्जर में चला गया, तो उस इक्विटी का पोर्शन हमें वापस देंगे। तो ये जो गिव एंड टेक है जिसमें हम लोग अपना पैटेंट कंपनी को देते हैं और देने के बाद ये कहते हैं कि भाई आप कमर्शलाइज कीजिए, लेकिन फलाना फलाना क्लॉज पे आप कमर्शलाइज करेंगे, और अगर बाय चांस आप लोग सक्सेसफुल हुए तो हमें वापस देंगे कुछ पैसे, इसी चीज को इन कंटिन्यूम हम लोग करना चाहते हैं, कंटिन्यू करना चाहते हैं ताकि टेक्नोलॉजीज जो है वो हमारे यूनिवर्सिटीज में वापस आए, और इसके जो पैसे हमें मिलते हैं वो 1/3 तो इन्वेंटर्स के पास जाते हैं और बाकी जो 2/3 हैं वो हम कॉलेजेस और डिपार्टमेंट्स को यानी कि यूनिवर्सिटीज को वापस दे देते हैं रिसर्च करने के लिए। तो ये पैसे जो हैं इवेंचुअली यूनिवर्सिटीज में वापस आ जाते हैं, और आप समझेंगे शायद ये छोटी मोटी अमाउंट है, लेकिन ये हम लोग मिलियंस ऑफ डॉलर्स की बात कर रहे हैं। तो आप जस्ट सोचिए कि एज अ टेक्नोलॉजी ट्रांसफर प्रोफेशनल हम लोग के पास किस तरह का बैकग्राउंड होता है, हमें टेक्नोलॉजी के बारे में मालूम होता है, हमें पैटर्न्स के बारे में मालूम होता है, और हमें बिजनेस के बारे में मालूम होता है। हम लोग इवेंचुअली इसको बिजनेस के जरिए देते हैं और देने के बाद कंपनी से पैसे वापस देते हैं, लेते हैं, जिससे कि रिसर्च और ज़्यादा बढ़ सके। तो ये है मेरा ऑफिस, हम लोग तकरीबन 20-22 लोग हैं ऑफिस में काम करते हैं। एक मिनट। और इस यहाँ पे हमारे पास इंटर्न्स भी हैं, कुछ स्टूडेंट्स हैं, उनको हम लोग सिखाते रहते हैं किस तरह से काम होता है। लेकिन इस तरह का ऑफिस में हम लोग तकरीबन $2-3 million हर साल कमाते हैं। हमारा मीडियम साइज यूनिवर्सिटी है, लेकिन कई ऐसी यूनिवर्सिटीज हैं कई मिलियन डॉलर्स इवेंचुअली रेस करते हैं कंपनी के जरिए। तो अब मैं जस्ट जनरली इतना ही कहना चाहूँगा कि इस टॉक से शायद आपको ये मालूम पड़ा कि हम लोग क्या करते हैं, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र क्या है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी यानी कि पैटर्न्स, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, ट्रेड सीक्रेट्स क्या हैं, ये US में और कई देशों में अब धीरे धीरे जो पकड़ रहा है,
इसका क्या मीनिंग, क्या तात्पर्य, क्या वैल्यू हो सकता है, आप लोगों ने शायद इसके बारे में समझा। राइट हैंड साइड में एक इंफोग्राफिक्स है जिसमें से आपको पता चलेगा कि हर साल कितने ही नए नए प्रोडक्ट्स बनते हैं। ग्रीन में मैंने हाईलाइट किया है 2018 में कि 2018 में 828 नए प्रोडक्ट्स बने हैं जो कि कमर्शियली अवेलेबल है और लोग इसे यूज कर रहे हैं, और कई ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो बहुत ही यू नो सर रेगुलर बेसिस पे यूज किया जा रहा है, जैसे मैंने कुछ सक्सेस स्टोरीज में आपको दर्शाया। तो ये जो पूरा काम है इसमें काफी हद तक स्किल्ड प्रोफेशन की जरूरत होती है हम लोगों के जैसे, तो हम लोग इसको इवेंचुअली बहुत सीरियसली लेते हैं और धीरे धीरे इस प्रोफेशन को बढ़ाने की उम्मीद करते हैं। और मुझे बहुत ही उम्मीद है कि आप लोग भी जब यू नो नेक्स्ट लेवल में जाएंगे इसके बारे में सुनेंगे, जानेंगे और इस पर्टिकुलर काम में कंट्रीब्यूट करेंगे। COVID-19 तो आपको मालूम ही है, क्राइसिस बहुत बड़ा है और इस पर्टिकुलर एस्पेक्ट में जो सबसे इम्पोर्टेंट प्रॉब्लम है, पहले तो टेस्टिंग का था, अभी भी टेस्टिंग का है, तो ऐसे कई टेस्टिंग के टेक्नोलॉजीज अब आए हैं। आपको शायद मालूम होगा एक एबॉट से निकला है, वो टेक्नोलॉजी भी यूनिवर्सिटी से ही बना हुआ है। तो हम लोग भी कोविड में क्राइसिस में शामिल हुए हैं और तकरीबन 50-60 यूनिवर्सिटीज ने साइन किया है ये कहते हुए कि अगर हमारे यहाँ कुछ कोविड रिसर्च हो रहा हो, किसी तरह से हम लोग कॉन्ट्रीब्यूट कर सकें तो हम लोग असिस्ट करेंगे कि वो टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ाएं और इसमें कोई अड़चन न डालें। तो इस तरह का काम हम लोग कर रहे हैं कोविड, और शायद ऐसा अगर बाई चांस हुआ कि भाई अगले साल बहुत ही अग्रेसिव टाइम लाइन है वो, लेकिन अगले साल अगर हम लोग कोई टेक्नोलॉजी यहाँ पे डाल सकते हैं, या तो PPE जिसको या कोई टेस्टिंग का जरिया या कोई ड्रग या कोई वैक्सीन, तो ऐसा भी हो सकता है कि ये सब जो है यूनिवर्सिटी से ही है। तो टॉक को खत्म करने से पहले मैं क्विकली आपको जनरली बताता हूँ एक लास्ट मुद्दे पे। जैसे मैंने कहा, हर एक मुद्दा इतना बड़ा है कि एक वर्कशॉप किया जा सकता है इस पे, लेकिन मैं एंड करने से पहले इतना ही बताऊं कि अगर आपको ये प्रोफेशन पसंद आया, अगर आपने इसके बारे में सुना है पहले से ही, तो आई अपोलोजाइज कि इसमें कोई नई बड़ी बात नहीं है, लेकिन अगर आपको ये प्रोफेशन पसंद आया और अगर आपको ऐसा लगा कि ये प्रोफेशन आपके इम्पोर्टेंस वैल्यू में है और अगर आप इस तरह का प्रोफेशन करना चाहते हैं, तो मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि जनरली तीन चीज़ें हैं जो आपको ज़रूरी होगी इस प्रोफेशन में डेवलप करने के लिए। एक तो है एक टेक्निकल नॉलेज, PhD हो, मास्टर्स हो, किसी तरह का टेक्निकल नॉलेज किसी भी एरिया में, या साइंस के एरिया में होने से अच्छा होगा, या तो केमिस्ट्री हुआ, बायोलॉजी हुआ, या फिजिकल साइंस हुआ, फिजिक्स हुआ, किसी भी एरिया में एक टेक्निकल बैकग्राउंड। अगर आपके पास कोई बिजनेस बैकग्राउंड हुआ, आपके पास अगर MBA है या किसी तरह का बिजनेस नॉलेज है, तो बिजनेस बैकग्राउंड काफ़ी काम में आता है। और तीसरा जो है आस्पेक्ट जो काफ़ी काम में आता है, वो है आपके लीगल बैकग्राउंड। अगर आपके पास किसी तरह का लीगल बैकग्राउंड हुआ, LLB, LLM, JD जिसे यहाँ कहा जा सकता है, इस तरह का अगर बैकग्राउंड आपके हुआ, तो इन तीनों का कॉम्बिनेशन अगर हुआ तो सबसे अच्छा, लेकिन इन तीनों में से एक या दो भी अगर हुए तो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर का करियर आपके लिए बहुत ही अच्छा है। और इसमें अगर आप जल्दी से जल्दी जाने की कोशिश करें तो शायद आपको अच्छा ही होगा। और काफ़ी ऐसे एजेंसीज हैं, आप पढ़ सकते हैं इसके बारे में, आप गूगल सर्च करें तो आपको काफ़ी मिलेगा इसके बारे में इंफॉर्मेशन। काफ़ी ऐसे एजेंसीज हैं जो इंडिया में अभी धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, और ऐसा भी हो सकता है कि बायडोल एक्ट आए जिसके वजह से हर एक यूनिवर्सिटी में टेक ट्रांसफर ऑफिस हो। क्या ऐसा भी हो सकता है कि ट्रूबा में एक टेक ट्रांसफर ऑफिस हो आपके, लेकिन ये सब जो चीज़ें हैं वो थोड़ा सा ऑब्वियसली इवॉल्व करेंगे, लेकिन आप अगर जल्दी से उसे कैच कर पा रहे हैं तो बहुत अच्छा है। तो किस तरह के ऑफिस में आप काम कर सकते हैं, आप किसी कंसल्टिंग फर्म में काम कर सकते हैं, आपको तो मालूम ही होगा काफ़ी कंसल्टिंग फर्म्स इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी टेक ट्रांसफर में काम करती हैं, तो आप वो ज्वाइन कर सकते हैं। आप किसी लॉ फर्म में ज्वाइन कर सकते हैं, आप पैटेंट एजेंट बन सकते हैं, पैटेंट अटर्नी बन सकते हैं, किसी रेगुलेटरी एजेंसी में काम कर सकते हैं। आपको जैसे मैंने कहा, पहला बॉक्स जो है ड्रग डेवलपमेंट में, तो आविष्कार के माध्यम पे है, लेकिन उसके आगे जितने भी हैं,
फेज वन फेज टू प्री क्लिनिकल क्लिनिकल, इनके लिए रेगुलेटरी एजेंसीज का बहुत जरूरी है. जो लोग रेगुलेटरी जानते हैं, ड्रग्स एक्सपोर्ट इंपोर्ट के बारे में जानते हैं, वो उस एरिया में आप काम कर सकते हैं. ऑब्वियसली टेक ट्रांसफर ऑफिस तो मैंने बताया ही है. इसके अलावा अगर आप प्राइवेट कंपनीज में काम करना चाहते हैं तो उसे बिजनेस डेवलपमेंट कहा जाता है. तो बिजनेस डेवलपमेंट ऑफिसर के अहदे से आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि कंपनीज भी टेक्नोलॉजीज ढूंढती हैं यूनिवर्सिटी से. तो टेक्नोलॉजी स्काउटिंग या स्काउरिंग करती हैं. तो इस तरह के लोग, उन लोगों को बहुत पसंद है जो मतलब इस स्पेस में काम करती हैं और जिन्हें टेक्नोलॉजी के बारे में पता है और जो ढूंढ के अच्छे बिजनेस डेवलपमेंट टाइप टेक्नोलॉजीज को कंपनी में ला सकें जिससे उनका फ़ायदा हो. इस तरह के कंपनीज भी हैं. ऑब्वियसली कंप्लायंस ऑफिसर्स हैं. या आपको अगर इंटरनेशनल जाना हो, किसी वजह से आपको ऐसा लग रहा है कि भाई हिंदुस्तान में मुझे काम नहीं करना, मुझे बाहर जाना है, जैसे मैंने कई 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 साल पहले किया था, तो इंटरनेशनल इंटरनेशनल एरिना में, पर्टिकुलरली डेवलप्ड कंट्रीज में, तो बहुत ही अपॉर्चुनिटीज हैं आपके. और फाइनली अगर आप पढ़ाना चाहते हैं तो या तो बिजनेस स्कूल या लॉ स्कूल या टेक्निकल स्कूल में, ये एरिया भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है. और सर्टिफिकेशन कोर्सेज वगैरह भी हम लोग अभी कर रहे हैं, क्योंकि मैं इंडिया में काफ़ी कंसल्टिंग करता हूँ तो मुझे थोड़ा सा आइडिया है अभी क्या हो रहा है. फ्रेंकली 10 साल पहले इतना नहीं था, लेकिन अब धीरे धीरे इंडिया काफ़ी हद तक अच्छा कर रहा है इस एरिया में, और मैं बहुत खुश हूँ उसको देखते हुए. क्योंकि जो इंडियन जो ब्रेन्स हैं, जो इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी है इंडिया में, जो टेक्नोलॉजीज इंडिया में यूज़ होती हैं, वो बहुत इंडिजिनस हैं. और काफ़ी ख़राब लगता है जब सोचते हुए कि कई साल पहले ऐसे अच्छे अच्छे आविष्कार जो हैं हम लोगों ने खो दिए, क्योंकि हम लोगों को मालूम नहीं था कि किस तरह से इसको करना चाहिए. लेकिन अब होपफुली ये नहीं होगा. तो ये कुछ रेफरेंसेस मैं, बाय द वे मैं स्लाइड्स, अगर आपको कोई स्लाइड चाहिए तो आप हमें बताएं, मैं आपको स्लाइड देने के लिए आई विल बी मोर देन वेलकम. कुछ रेफरेंसेस हैं जिससे मैंने ये अपना पावर पॉइंट प्रायर स्लाइड्स बनाए थे, उसको मैंने शेयर किया. और इसी के साथ जो है मैं अगेन बहुत ही शुक्रगुजार हूँ आप लोगों ने मुझे बुलाया. उम्मीद करता हूँ आपको टॉक पसंद आया. मैं ऑडियंस को तो देख नहीं पा रहा, इस वजह से मुश्किल ही होता है मुझे, और ना ही मैं बात कर पा रहा हूँ, क्योंकि तो 1 घंटे से मैं बात ही करता रहा. ये उम्मीद करते हुए कि आप सुन रहे थे और जो मैंने कहा वो आप समझ रहे थे. लेकिन अगर आपको कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चंस हैं, अगर आपको कुछ मेरे से जानना हो, जैसे मैंने पहले भी कहा था, आप यहाँ पे लिख सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा उसको उत्तर देने का. अगर किसी वजह से आप मेरे साथ बाद में भी ताल्लुकात रखना चाहते हैं, ईमेल एड्रेस है, फोन नंबर है, तो प्लीज फील फ्री टू कॉन्टेक्ट मी. सो विद दैट आई एम गोइंग टू हैंड ओवर द माइक बैक टू डॉक्टर पवार. यस सर, आई होप यू हैव बीन एबल टू हियर मी, एंड इफ देयर इज एनीथिंग आई कैन First of all, I would like to thank you for your informative session on to the patents as well as the IPR, which is very much helpful to our students, as well as he can opt as a career in future. So thank you very much, sir. Currently with us connect our chairman, Shri Shyam Rathod, sir. So I would like to welcome Dr. Shyam Rathod, sir. And say request to him say few words to our participants. Then after we will start the question answer session. Yes, sir. Shyam, sir. Okay. Thank you very much, Dr. Pawar. Yes, sir. For inviting me and giving me an opportunity to listen to such an informative talk, and I am happy that all the participants were listening very carefully and they were looking at things. Properly, and there were some questions and answer sessions will be also there. Yeah. And I welcome and congratulate Dr. Joy for giving his all time and valuable support for all the participants. Thanks a lot, and you can continue with your question answer sessions. Oh, thank you, sir. Thank you, Dr. Rathar. So, sir.